हेलो गाइस, दिस इज़ डॉक्टर स्वर्णिमा एंड आजकल वायरल फीवर इज़ वेरी कॉमन। तो हम होम्योपैथी में कौन सी दवाई ले सकते हैं जिससे हमें वायरल फीवर जल्दी ठीक हो जाए। सो वायरल फीवर इज़ व्हेन यू हैव फ्लू लाइक सिम्टम्स। फर्स्ट इज़ फीवर, बॉडी एक, देयर इज़ कोल्ड एंड कफ एंड उसके साथ बहुत ज़्यादा रेस्टलेसनेस है। तो उसके लिए आप होम्योपैथी की R6 ले सकते हैं। दिस इज़ आर इन्फ्लुएंजा ड्रॉप्स। अगर आपको फीवर बहुत ज़्यादा है तो यू हैव टू टेक इट लाइक इन 2 आवर्स, 15 ड्रॉप्स एवरी 2 आवर्स। बट अगर आपको सबको पता है कि वायरल फीवर 1 वीक चलता है, तो 1 वीक तक सुबह दोपहर शाम और रात को 15 ड्रॉप्स इन ल्यूकवार्म वाटर लीजिए। मेक श्योर आप हाइड्रेटेड रहें, और आप बहुत ही लाइट फूड खाएं रात में, विच विल इंक्लूड लाइक आप दाल लीजिए, खिचड़ी लीजिए, एंड दैट्स इट। टेक केयर एंड R6 ट्राई करके देखो।